तो आज हमारी दुकान पे एक छोटा सा पपी आ जाता है जो कि बहुत ही प्यारा था। ये हमारे साथ बहुत देर तक खेलता रहा और इसको प्यास लगने लगती है तो हम लोग इसको पानी पिलाते हैं। पानी पीने के बाद गाइस ये हमारी दुकान के अंदर आके बैठ जाता है और काफी देर तक गाइस ये आराम करता रहता है। आराम करने के बाद गाइस ये पता नहीं एकदम कहाँ चला जाता है, लेकिन कुछ दिनों बाद गाइस ये हमारी दुकान पर वापस आता है और भाई ये मुझे पहचान जाता है, इसलिए मेरे पास भी आ जाता है और मेरे साथ खेलने भी लगता है। अब आप लोग बताओ क्या मुझे इसे अपने घर ले जाना चाहिए? अगर इस वीडियो पर 100 के लाइक आते हैं तो भाई मैं इसे अपने घर ले जाऊंगा और अपने घर पर इसको रखूंगा।